रिसेंटली मेरा एडवेक 7th मंथ का कंप्लीट हो गया है। मैं उसको मॉर्निंग टाइम पे ड्रैगन फ्रूट विथ एप्पल प्यूरी मिला करके उसको टेक्सचर बना करके देती हूँ। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है उसको, और आप भी अपने बेबी को दे सकते हैं ये। और मैं इवनिंग टाइम पे उसको देती हूँ राइस प्यूरी। ये चावल को अच्छे से वॉश करके ग्राइंडर में ग्राइंड करके देन बॉइलिंग टेम्परेचर इसको टाइट होने तक इसको। आपका बेबी कितने मंथ का है, कितने ईयर का है, प्लीज़ मुझे